العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. حكم عنعنة المدلس وعلى الإجمال ترد رواية المدلس المكثر من التدليس إذا وردت بالعنعنة ولم يصرح فيها بالسماع، وأما إذا صرح فتقبل روايته. وأما المقل من التدليس والذي لا يدلس إلا عن ثقة فعنعنته محمولة على السماع إلا أن يتبين أنه قد دلس حديثا بعينه، وذلك بعد جمع طرق حديثه وصبر رواياته. صفحہ 54 پر یہ سبق ہے. حکم عنعنة المدلس. اس سے پہلے السادس میں تدلیس التسویہ کو بیان کیا گیا، اور اس سے پہلے الخامس میں تدلیس السکوت کو بیان کیا گیا. یہ اس سے پہلے کا سبق تھا. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ استاذ حدیث بیان کرے شاگردوں کے سامنے، تو استاذ حدیث بیان کریں گے تو اپنے استاذ سے، پھر اپنے استاذ ان کے استاذ سے، بالکل ان کے استاذ سے، اسی طرح سلسلہ تابعی اور صحابی تک پہنچائیں گے. انہوں نے یہ کیا کہ اپنے جو استاذ ہیں ان کو صاف صاف اگر ذکر کر دیں گے تو حدیث ضعیف ہو جائے. تو کیا کرتے ہیں، حدثنا کہہ کر کے اپنے استاذ کو حذف کر دیتے ہیں، چپ ہو جاتے ہیں، السکوت. جیسے محسوس ہوتا ہے کہ ہچکی آئی ہے اور کچھ ہوا، سکوت. اور اس سکوت میں اپنے ضعیف استاذ کو گویا کہ حذف کر دیا، یہ نیت کرتے ہیں. پھر اس کے بعد اور دوسرے قوی ثقہ ضابط استادوں سے بھی پڑھا ہے، ان کا نام ذکر کر دیتے ہیں. تو اصل جو سکوت ہے، یہ حدیث تو پڑھی ہے ان سے، لیکن وہاں سکوت اختیار کیا تاکہ غلط نہ ہو، لوگوں کو پتہ نہ چلے، اور پھر وہ پڑھ دیا ان کو، اور اس کے بعد سند بیان کر دی. اس کا نام ہے تدلیس السکوت. جیسے انہوں نے بیان کیا، حدثنا ثم سکت ثم يقول هشام بن عروة، چپ ہو گئے اور اس کے بعد پھر هشام بن عروة لائے. اصل میں جو اس حدیث کے راوی ہے اس سکوت میں اس کو گم کر دیا، اور بقیہ اس کے بعد هشام کو ذکر کیا. سننے والے سمجھ رہے ہیں کہ ابھی پانی پینا تھا یا عشقی آئی تھی، یہی ہے. اور یہ قوی ہے هشام بن عروة، جس کو حذف کیا ہے وہ سکوت میں چلے گئے، تو اس کو تدلیس السکوت کہہ دیا. یہ اس سے پہلے سبق میں آیا تھا. اور اس کے بعد پھر چھٹے نمبر کی تدلیس بیان کیا تھا، تدلیس التسویہ. یہ بہت خراب تدلیس ہے. اشد اشر اشد تدلیسی ضمن، مذمت کے اعتبار سے. اور یہ اشر انواع تدلیس ہے. وہ کیسے؟ وہ یہ کہ یہ ہم استاد ہیں، ہمارے استاد ہیں، پھر ہمارے استاد ان کے استاد ہیں، پھر اس کے استاد ہیں، یعنی سارے ایک ذہن میں رکھ لیں. تو یہ حدیث جو ہم آپ سے بیان کر رہے ہیں، تو ہمارے جو استاد ہیں ایک ضعیف ہے ایک قوی ہے، تو ہم نے ضعیف کو ساقط کر کے قوی کا نام ذکر کر، تو تین استاد ہیں. تو یسقط المحدث ساقط کر دیتا ہے، اور اپنے شیخ کے علاوہ کو، جو شیخ ہے ان کو، جو اس حدیث کے تھے ان کو نہیں بیان کیا ضعف کی وجہ سے، دوسرے کو ذکر کر دیا.
तो खैर इमा लिजफ ही या तो जोफ की वजह से या लिसगर सुन ही या छोटी उम्र के थे और दूसरे को जिक्र कर दिया तो दोनों उस्ताज हैं तस्विया, लेकिन इनको जिक्र करना लिजोफ ही ना जिक्र करना लिजोफ ही था। तो ये हो गया तदलीस तस्विया, इन्होंने बराबर करके कि वो उस्ताद उस्ताद दोनों उस्ताद हैं कोई बात नहीं उनको जिक्र कर देते हैं, लेकिन हकीकत में जिनसे पढ़ा था वो क्या थे ज़ाइफ थे। तो इसका नाम है तदलीस तस्विया। तो ये छह किस्में तदलीस की हो गई जो गुज़िश्ता असबाक में आई। अब जो है तदलीस करने वाला अगर अन से हदीस बयान करे तो उसका क्या हुक्म है वो बयान करने जा रहे हैं। वालल इजमाली, और इजमाल के तौर पे खुलासे के तौर पे ये मालूम होना चाहिए तुरंत रिवायतुल मुदल्लिस, मुदल्लिस की रिवायत को रद्द कर दिया जाता है। कौन सा मुदल्लिस? अल मुकसिरी मिन तदलीस, जो कसरत से तदलीस करे, तदलीस जो है ज्यादा करते हैं। तो अगर वो अन से बयान करे तो ये समझेंगे कि अन से बयान कर रहे हैं, काला और हदसना नहीं कह रहे हैं, तो बीच में यहाँ कोई हजफ होगा, ये कसरत से तदलीस करते ही रहते हैं, लिहाजा कसरत की बिना पर ये समझा जाएगा कि यहाँ से कोई रावी ये हजफ कर रहा है। इज़ा वरदत बिल अनअनति, जब रिवायत मुदल्लिस से मुकसिर की आए अन अन के जरिए, तो लम युसर्रिह, और ये ना जिक्र करें उसमें बिस्समाई, समा को सराहतन, समेत इस तरह सराहतन नहीं जिक्र कर रहे, अन से बयान कर रहे हैं, और ये मुकसिर मुदल्लिस, तो फिर इनका हजफ करना यही माना रखेगा कि इन्होंने यहाँ से तदलीस किया है, किसी को हजफ किया है। मुहम्मा इदा सर रहा, बहरहाल अगर सराहत कर दें फतुकबलो रिवायत हो तो उनकी रिवायत कबूल की जाएगी। समियतो समियतो कह के बयान कर रहे हैं, अब समियतो जो जिसे साफ कह रहे हैं इस रावी को हमने तहकीक किया तो ठीक है, मुलाकात भी है, उस उम्र में है कि इन दोनों किसे पढ़ सकते हैं, तो अब फिर बिना वजह शुबह करने की ज़रूरत नहीं है, तुकबलो रिवायत, ये रिवायत इनकी मकबूल होगी, भले से मुदल्लिस है, लेकिन इस रिवायत में ज़बरदस्ती ये नहीं कि मुदल्लिस होने की वजह से ये रिवायत ख़राब हो जाए। इसमें समय तो इन्होंने कहा और हम देख रहे हैं कोई मजमून भी रिवायत का ख़राब नहीं है और सनद भी कोई वो नहीं है और इनका ज़माना बराबर है, शागिर उस्ताद बन सकते हैं, ये नहीं कि सन 2 हिजरी में उनका इंतकाल हो गया, सन 4 में वो पैदा हो गए, वो कोई जो है तवक्को ही नहीं है ऐसी, ऐसा कुछ नहीं है, ये सब चीज़ें देख करके पता चल रहा है, इनसे सुन सकते हैं, और ये समय तो कहा है इन्होंने, तो इनकी ये रिवायत क्या होगी, तुकबल, फतुकबल रिवायत हो उनकी रिवायत कबूल की जाएगी। अमल मुकिल मिनत तदलीस, और रही बात तदलीस कम करने वाला मुहद्दिस, तदलीस कम करने वाले मुहद्दिस, वल्लज़ी ला युदल्लिसु इल्ला अन सिक़तिन, और वो तदलीस नहीं करते हैं मगर सिक़ा से, एक तो कि बहुत कम तदलीस करते हैं, तदलीस किया भी है तो जल्दी में है, उस सिक़ा उस्ताद है उनके, फिर भी उनको जिक्र नहीं किया, ऐसे बयान करके चले गए, तो आदमी सोचता है तो खुद ही मोतबर है, इनकी बात वजनदार होती है। जैसे मान लिया कोई उस्ताद है आपको बता रहा है, मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, मान लिया तो मैं बताऊँ कि ऐसे लिखा है, मसला ये है, तो अब यहाँ पे किससे हमने सुना ये सब जिक्र नहीं कर रहे, अब तो समझ रहे हैं कि पक्का कहीं पढ़ा है उस्ताद ने, ये मतलब इसका कि मुकिल कम तदलीस करते हैं और तदलीस करते हैं तो सिक़ा से करते हैं, तो सिक़ा मजकूर नहीं है यहाँ, इन्होंने ऐसे जिक्र कर दिया तो गोया कि सिक़ा ही को इन्होंने छोड़ा है। फअन अनतुहु महमूलतन अला समाई, तो इनका अन अन से हदीस नकल करना महमूल होगा समा पर, समा पर उसको महमूल किया जाएगा, यानी गोया कि इन्होंने सुना ही है, यहाँ से हजफ नहीं हुई। इल्ला अय्यतबय्यन अन्नहु कद दल्लस हदीसन बिअय्निही,
मगर ये कि वाज़े हो जाए कि इन्होंने बेइनही इसी हदीस की तदलीस की है। वज़ालिका बादा जम्अ तुरुक़ हदीसिही, और ये पता चलेगा उस हदीस के सनदों के जमा करने के बाद। वह सबरी रिवायत, ये सदर यसगुरु के माने जांचना परखना, इम्तिहान लेना, ये सीन से है सदर। सीन से भी सब्र किया करो और स्वाद से भी सब्र किया करो। स्वाद से सब्र तो सब जानते हैं, और सीन से सब्र का मतलब है जांचा करो, परखा करो। वह सबरी रिवायत ही, उनके हदीस के सनदों को जमा करने के बाद और उनकी रिवायतों को जांचने परखने के बाद। क्या कह रहे हैं, ये तो समा पे महमूल कर लिया, मुकुल मिनल मिन तदलीस है ये, लेकिन कभी तदलीस जाहिर हो जाए बिल्कुल, मिसाल के तौर पर बयान कर दिया और उसके बाद फिर हमने दो तीन किताबों में देखा वहाँ पर जिससे इन्होंने बयान किया है वहाँ पे वहाँ मजबूर है ज़ईफ राग, और उसने देखा दूसरी किताब वहाँ भी है, तीसरी किताब वहाँ भी है। उन सब सनदों में हमने जमा जब किया तो देखा कि यह ज़ईफ रावी मौजूद है, और अभी जो रिवायत चल रही थी इसके बारे में हमने एतमाद कर लिया था कि ये सका ही से तदलीस करते हैं, यानी सका ही को छोड़ते हैं। ये तो हमने जांचा सका को नहीं छोड़ा है, इन्होंने तो फुला जो इनके उस्ताद थे और वो खाना तकसीम करते थे उनको छोड़ा है, और फुला फुला जगह लिखा है तो तबैयना। अब जब वाज़े होगा तब क्या होगा, तब महमूल नहीं होगा समा पर, बल्कि वह हदीस मुदल्लस हो जाएगी और मुदल्लस ज़ईफ है, ज़ईफ का हुक्म ले लेगी। तबक़ातुल मुदल्लिसीन, मुदल्लिसीन के तबक़ात। ज़ाहिर सी बात है कि मुदल्लिस है तो कोई कम तदलीस करते हैं, कोई ज़्यादा तदलीस करते हैं, कोई तदलीस करते हैं तो सिर्फ जो है शहर की तदलीस करते हैं, और कोई तदलीस करते हैं तो शहर के साथ साथ सनद जो रावी है उनकी भी तदलीस करते हैं, और ज़ईफ और सका दोनों को छोड़ते हैं। तो इस एतबार से ज़ाहिर किस्में बन रही, तो उसी को सामने रख करके ये तबके बनाए हैं। तबक़ातुल मुदल्लिसीन, मुदल्लिसीन के तबक़ात। वर्रुआतुल मौसूफून बित्तदलीस अला तबक़ात, और वो रावी जो तदलीस से मुत्तसिफ है चंद तबकों पर है। बिहस्ब कसरत तदलीसिहिम, उनकी तदलीस की कसरत के एतबार से, एक की तदलीस कसीर है एक की और कसीर है, एक की और ज़्यादा है, और ज़्यादा तदलीस करते हैं, कसरत ही तदलीस है। ज़ाहिर सी बात है एक तरफ अगर कसरत होगी तो एक तरफ किल्लत होगी, तो किल्लत और कसरत क्योंकि वो इजाफी चीज़ है। कहाँ बैठे हैं आप, ऊपर बैठे हैं तो नीचे भी कोई होगा ना, वो कह रहे हम लोग नीचे बैठे हैं जिसका मतलब ऊपर भी कुछ है, चाहे कोई बैठा हो ना बैठा हो ऊपर छत है। तो ये चीज़ क्या है, ये चीज़ दूसरे से मिल के समझ में आती है। जैसे कहा कि मैं फुला का बेटा हूँ तो इसका मतलब क्या है, बाप है। अरे मैं बाप हो गया हूँ ना, इसका मतलब है बेटे पैदा हुए हैं। तो ये मजमून जो होता है एक दूसरे से मिल करके समझाने वाला, उसको कहते हैं इजाफियात। फलसफे की इस्तेलाह में उसको क्या कहते हैं, इजाफियात। इजाफा तो ही मजाब मुजाफिल है, लेकिन वो मजाब मुजाफिल नहवी गुफ्तगु होती है, एक पे जबर देना पेश देना है और एक पे जेर देना है, यानी मजाब मुजाफिल पे जेर देता है, तो वो हो गई गुफ्तगु क्या, नहवी। और ये जो गुफ्तगु है कि एक को देखकर दूसरा समझ में आए, ये मजमून इजाफियात में से कहलाता है। कि ये मजमून क्या है, इजाफी किताब, तो किताब के लिए कोई ज़रूरी नहीं कि वो, लेकिन जब दिखा ऊपर तो वो फौरन उसको समझ में आता नीचे, ऊपर नीचे क्या है, इजाफियात में से दाएँ तो बाएँ, ये इजाफियात में से है। और ऐसे आम चश्मा किताब डेस्क कापी, ये सब आम मजमून है, इसे कोई दूसरा वो नहीं है। इस दीवार से उस दीवार पर, ये भी इजाफियात में से, क्योंकि इस दीवार का आना इसका मतलब क्या है, अगली भी दीवार आ रही है। तो
वो ज्यादा समझ में आएगा बाप बेटा से, शागिर्द उस्ताद से, इजाफी याद ऊपर नीचे से ज्यादा समझ में आएगा, इजाफी मजमून है ये। कसरती तदलीस ही ये भी कसरत और किल्लत इजाफी है। इसी वजह से क्या कहेंगे कि कम खाए या ज्यादा खाए, तो कम और ज्यादा नहीं बता सकते किसको कहते हैं जब तक कि कोई सामने ना हो। एक आदमी ने 8 लुकमा खाया, एक आदमी ने 9 लुकमा खाया, तब 9 वाले को क्या कहेंगे ज्यादा खाया और 8 वाले को क्या कहेंगे कम खाया। लेकिन एक आदमी ने 10 लुकमा खाया तो फिर अभी क्या है, 9 वाला भी क्या हो गया कलील हो गया उसके एतबार से और कसीर हो गया 8 वाले के एतबार से। तो इजाफियात में तय नहीं कर सकते जब तक कि उसका मुजाफ इन्हें, जब तक कि उसका मंसूब इन्हें सामने ना हो, कलील कसीर। जैसे एक उस्ताद ने पूछा एक लड़के से, जैसे हमने बताया नहीं आपको क्लास में, ये लकीर छोटी है या बड़ी, छोटी बड़ी कैसे होता है। तो एक लड़का समझदार था, उठ के आया कहा सर चौक दीजिए, चौक लिए और उसके बाद कहा ऐसे करके बता रहे कि सर या हजरत ये लकीर इससे तो बड़ी है इससे छोटी। तो शाबाश कहा उस्ताद ने, ये फहम की बात होती है। चाहे वो इजाफियात की इस्तिलाह को न जाने लेकिन ये जरूर फहम उसके अंदर है कि ये समझा कि अकेले इसका जवाब नहीं दिया जा सकता है जब तक के उसको किसी की तरफ निस्बत ना कर दी जाए। तो उसने बताया कि सर ये इससे बड़ी है इससे छोटी है। ये मजामीन जो मजामीन मुगलका है हदीस कुरान के, उनके समझाने में बहुत फायदेमंद होते हैं। क्योंकि तो अभी एक मजमून हमने समझा इजाफी तकरीर हो गई, अब कहीं कोई पेचीदा जगह आ रही है पेचीदा जगह को समझाया इसी तरह, लेकिन कहा ये मजमून इजाफी है जैसे आप उसको समझते तो थोड़ी देर में समझ गया। तो इजाफियात को पढ़ने का फायदा जरिया बन गया वो किसका, फहमे मजमून हदीस के लिए, फहमे मजमून कुरान के लिए, फहमे मजमून उसूल तफसीर के लिए, उसूल तफसीर के मजमून के समझने के लिए वो जरिया बन गया। ऐसे ही है। तो बेहसब कसरत ही तदलीस, आदमी सोचे कि कसरत सिर्फ जिक्र किया है किल्लत नहीं जिक्र किया है, तो किल्लत अपने आप आ गई। क्योंकि जब कसरत तदलीस होगी तो किल्लत, किल्लत वाले का एक तबका हो गया, कसरत वाले का एक तबका। इन्होंने इतनी देर इसीलिए लगाई है, एक और कसीर, ये कसीर वाले का उसके एतबार से कलील तबका, एक और तबका बन गया और ये कसीर में हो गया, ये कलील, ये कलील, ये कसीर, ये तीन तबके हो गए। एक और उससे ज्यादा तदलीस करते हैं तो ये तीसरा तबका और वो चौथा तबका हो गया। इस तरह वह मकानी और उनके दर्जे के एतबार से हिफ्ज और इतकान के, इसको भी हमने आपको समझाया था कि एक आदमी 5 मिनट में याद कर लेता है, एक आदमी 10 मिनट में याद करता है, एक आदमी 15 मिनट में याद करता है, एक आदमी 20 मिनट में याद करता है। तो इसका हिफ्ज क्या है, अकवा इससे, और इसका इससे अकवा, इसका इससे अकवा, इसका इससे अकवा, ये क्या हो गया तबके बन गए। भूलना उसे एतबार से, एक आदमी 5 मिनट याद किया 5 मिनट के बाद भूल गया, एक आदमी 10 मिनट के बाद भूलता है, और एक मिनट, एक आदमी एक दिन के बाद भूलता है, और एक हजरत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी 20 साल के बाद भी नहीं भूलते। तो जब्त इस एतबार से नहीं नापा जाता। वहम अला खम्स तबकातिन, और अब वही 5 तबके निकाले उसी एतबार से। अब ये मजमून समझा तो ये बहुत हल्का मालूम है, तर्जुमे या कुछ कहने की जरूरत नहीं क्योंकि मजमून समझ में आया हुआ है। वहम अला खम्स तबकातिन, अब इसमें अलग से तकरीर करने की जरूरत नहीं, खुद ही निकला। हाँ सही है, 5 तबके और भी हो सकते हैं, 6 भी हो सकते हैं, क्योंकि अब ये इस्तकराई हुई है ना। अब कोई इस्तकराई तकरीर जाए तो आप खुद ही पहले निकाल चुके थे, 6 भी हो सकते हैं, क्योंकि एक और बढ़ जाए तो। तो इतना तलाश करने के बाद लिखा और इसको कहा इस्तकरा, तो आप खुद ही समझ जाएंगे इस्तकरा का मतलब क्या है, इतना तलाश किया तो मिला है, इतना पाया जाता है उमूमन, वरना 7 भी हो सकता है, 8 भी हो सकता है। अब इस मजमून अपने को शक नहीं होगा, कोई एतराज और ऑब्जेक्शन नहीं होगा। तो ये 5 तबकात पर है। अल उला मन लम यूसुफ बिदालिक इल्ला नादिरन, वो रावी जिनको मुत्तसिफ न किया जाए तदलीस से मगर बहुत कम, का यहया इब्न सईद अल अंसारी, जैसे कि यहया इब्न सईद अल अंसारी, इनको भी तदलीस के साथ मुत्तसिफ किया गया लेकिन इक्का दुक्का कहीं नादिरन। तो ये पहला तबका बन गया, एकदम आला समझे रहेगा, जो सेहत से बिल्कुल करीब रहेगा।
والثانية من احتمل الأئمة تدليسه وہ شخص ہے جس کی تدلیس کو ائمہ نے برداشت کیا ہے احتمل الائمۃ تدلیسہ واخرج له فی الصحیح اور ان کی حدیثوں کو صحیح میں لکھا ہے نکالا ہے لامامتہ ان کے امام بڑے ہونے کی وجہ سے وقلت تدلیسہ اور قلیل تدلیس ہونے کی وجہ سے فی جنب ما روا اس کے پہلو میں جو وہ نقل کرے نقل کر رہے ہیں نقل کرنے کے پہلو میں نقل کتنی ہے 1000 اور تدلیس کتنی ہے 10 تو یہ نقل کرنے کے پہلو میں اب یہ مطلب ہوا فی جنب ما روا کا سفیان ابن سعید الثوری جیسے کہ سفیان ابن سعید ثوری تو سفیان ثوری کے نام سے اب یہ بھی مدلس ہے اب ہم یا غیر مقلدین مل کر کے ہم کو کہیں کہ ہم مدلسین کی حدیث نقل کرتے ہیں ہم سمجھیں گے تھوڑا سا پڑھا تھا سمجھے کہ مدلس ضعیف ہوتے ہیں سفیان ثوری جیسے لوگ بھی ضعیف ہیں تو مدلس ایک کیا ہے نام ہے جس کا ایک دم نچلا طبقہ یعنی سب سے کم درجے کا او کان لا یدلس الا عن ثقت یا یہ تدلیس نہیں کرتے ہیں مگر ثقہ سے جیسے کہ سفیان ابن عیینہ تو سفیان ابن عیینہ بڑا بڑا نام ہے سفیان ثوری بڑا بڑا نام ہے لیکن مدلسین کے زمرے میں آ رہے ہیں لیکن وہ ان کی تدلیس کیا ہے قابل برداشت ہے معنی اور لغوی اعتبار سے یہ مدلس ہو جا رہے ہیں یہ دو طبقے ہو گئے ٹائم ہو گیا 21 منٹ ہو گیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله